नमस्कार दोस्तों, जानी कैसे में आपका स्वागत है। हम रोजाना स्वास्थ्य संबंधित जानकारी लेकर आते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। नंबर 1, अपच में भोजन के बाद हींग की 1 या 2 गोली पानी के साथ लेने से अपच की समस्या दूर होने लगेगी और भोजन जल्दी से पचने लगेगा। नंबर 2, पेट की गड़बड़ी में भोजन में हींग का प्रयोग करने से पेट की गड़बड़ी जैसे खट्टी डकार या आंतों की गैस की समस्या नहीं होती। नंबर 3, खांसी में काली खांसी या सूखी खांसी होने पर हींग और अदरक के साथ शहद मिलाकर लेने से आराम मिलता है। नंबर 4, डायबिटीज़ और बीपी में हींग ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने में सहायक है, इसीलिए शुगर के मरीजों को किसी न किसी रूप में हींग का सेवन जरूर करना चाहिए। साथ ही यह बीपी को भी नियंत्रित रखने में कारगर है।